ऑलराइट बच्चों, बताओ 2 + 8 + 9 कितना होगा? मे आई कम इन सर? प्रीति, वापस लेट क्यों हो आज? सर ट्रैफिक था। तो क्या है मेरी गलती है? मैंने आपको ब्लेम किया? साइलेंट। आजकल की लड़कियों की जबान तो देखो, कैंची की तरह चलती है। सिट। ऑलराइट बच्चों, बताओ 2 + 8 + 9 कितना होगा? 10। प्रीति, स्टैंड अप और प्रूव करके दिखाओ कि ये 2 + 8 + 9 10 कैसे होगा। और जो प्रूव ना कर पाई, आज के बाद इस क्लास में दिखना मत। और अगर मैंने प्रूफ कर दिया तो आप इस क्लास में दिखना मत। साइलेंट। 2 को हम लिख सकते हैं TW, 8 को हम लिख सकते हैं EIGHT, 9 को हम लिख सकते हैं NINE = 10। अब 2 में से हम ले लेंगे T, 8 में से ले लेंगे E, 9 में से हम ले लेंगे N = 10। 10 = 10, hence proved।